देखो गैंडा। अब नहीं देखेंगे। देखो कितना बड़ा है राइनो। दो है, दो पीछे भी एक, पीछे एक और है पीछे। चिड़िया आप देख रहे हो? चिड़िया देखो ना, आप भी देखो। देखो सब बच्चे देखने देखो। तो बड़ा है ना ये लो। पीछे वाला राइनो है क्या? हाँ वो तो हिल ही नहीं रहा है ना। हिल रहा है, हिल रहा है, हिल रहा है, हिल रहा है। हाँ हिल रहा है, थोड़ा थोड़ा हिल रहा है। कैसा है रे राइनो? चलो भाई देखो उतारो नीचे। क्या खतरनाक है राइनो, खतरनाक राइनो। रुकना 2 मिनट, एक फोटो खींचो राइनो की।